Hi everybody, today I will be giving you some switch words or switch codes. सबसे पहले बात करते हैं कि switch words या switch codes हैं क्या. Switch words are the uniquely designed or chosen words that works on your subconscious or belief system. They resonate with our body and the vibrations and gives us the desired results. So during this pandemic, we have crafted some switch codes which will be helpful for all of you. अब बात करते हैं कि स्विच वर्ड्स लिखने कहाँ हैं. ये आपको अपने बॉडी के लेफ्ट हैंड पे लिखना है. तो लेफ्ट हैंड पे लिखने के लिए प्रेफरेबली कलर्स भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी. तो जो भी मैं जिस भी प्रॉब्लम के लिए स्विच कोड दूंगी वो आपको लेफ्ट हैंड पे लिखना है. सो लेट्स स्टार्ट विथ फीवर. अगर आपको फीवर है तो आप अपने लेफ्ट हैंड पे लिखिए 518517519814. ये आपको ब्लू कलर में लिखना है. अगर आपको ड्राई कॉफ है तो आप लिखिए 38822170. इसको भी आपको ब्लू कलर में लेफ्ट हैंड पे लिखना है. अगर आपको चेस्ट कंजेशन है तो आप लिखिए 1979811219. ये भी आपको ब्लू कलर से ही लिखना है और अपने लेफ्ट हैंड पे लिखना है. अगर आपको इन्फ्लेमेशन है लंग्स में, लंग इन्फ्लेमेशन के लिए आपको लिखना है 88811643. ये भी आपको ब्लू कलर में लिखना है. अगर ऑक्सीजन आपको अपनी बॉडी में ऑक्सीजन बढ़ाना है तो आपको लिखना है 4569354429. ये आपको ग्रीन कलर में लिखना है. लंग्स ऑक्सीजन वाले मैं दोबारा से रिपीट कर दे रही हूँ 4569345429. ये आपको ग्रीन कलर से लिखना है. तो ये जो स्विच कोड्स हैं मैं दोबारा से रिपीट कर रही हूँ. आपको अपने लेफ्ट हैंड पे लिखना है. अगर हैंड पे कोई इशू है तो आप अपने लेफ्ट पैर पे भी लिख सकते हैं. ये अगर एवरीडे आप लिखेंगे और कॉन्टिन्यूसली 21 डेज लिखेंगे तो आप देखेंगे बहुत मिरेकुलस रिजल्ट्स इनके आते हैं. प्रेफरेबली सेकेंड थर्ड डे से ही रिजल्ट्स आते हैं, बट येस 43 डेज 21 डेज से इनके रिजल्ट्स बहुत अमेजिंग आते हैं. सो कीप राइटिंग दीज स्विच कोड्स एंड मैनिफेस्ट योर ड्रीम्स. एंड आज इस पैंडेमिक में मेक द मोस्ट ऑफ इट. शेयर कीजिए अपनी फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ, सो दैट वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें. फॉर मोर अपडेट्स यू कैन फॉलो मी ऑन माई इंस्टाग्राम, on my Facebook and on my YouTube channel. Till then, take care. Have a great day.